पता है हेल्दी समोसा बनाने का सीक्रेट इंग्रेडिएंट? फिलिंग और मसाले तो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, बट हेल्दी समोसा बनता है इंडिक विजडम वुड प्रेस सनफ्लावर ऑयल से। कैसे? मैं दिखाती हूँ। अब आप पूछेंगे कि ये हेल्दी कैसे हो? आंसर, कढ़ाई में। फ्राइंग के बाद भी कितना ऑयल बचा है? इंडिक विजडम वुड प्रेस सनफ्लावर ऑयल बनता है प्रॉपर लकड़ी घनी में विद देसी हाई ग्रेड सीड्स। इसीलिए ये ज़्यादा गाढ़ा होता है और खाने में कम अब्जॉर्ब होता है। आपको मिलता है ओनली टेस्ट और नेचुरल न्यूट्रिशन। नो बर्ब्स, नो ब्लोटिंग एंड नो हार्टबर्न। अब आप अपने रिफाइंड ऑयल में कुछ फ्राई करके देखो। कढ़ाई में तेल कम होगा और टिश्यूज़ पे ज़्यादा। इंडिक विजडम वुड प्रेस्ड ऑयल्स ट्राई करोगे तो आपके पेट और कढ़ाई में डिफरेंस साफ दिखेगा, क्योंकि सच दिखता है।